बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं शाहब असलम। आज का जो हमारा लेक्चर है इसमें आज हम क्लास 10th के चैप्टर 2 और यूनिट 11 साउंड चैप्टर है के तमाम न्यूमेरिकल सॉल्व करने वाले हैं। चलें शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स, हमारे पास क्वेश्चन नंबर 1 है कि कैलकुलेट द स्पीड ऑफ साउंड इन एयर एट 50 डिग्री सेंटीग्रेड। Given that the speed of sound at 0 centigrade in is 331 मीटर पर सेकेंड। हमें कैलकुलेट करनी है स्पीड ऑफ साउंड एयर के अंदर जब उस टाइम मौजूद जो है वो 50 सेंटीग्रेड है, और इन्होंने एक चीज़ हमें दी हुई है जो कि हमारे पास V0 है कि 0 सेंटीग्रेड पर जो हमारे पास स्पीड ऑफ साउंड है वो 321 है। तो हमें इसे सॉल्व करना होगा क्वेश्चन को, और क्वेश्चन जो सॉल्व होगा वो बेसिकली हमारे पास स्पीड ऑफ साउंड एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर के फार्मूले से सॉल्व करना होगा। क्वेश्चन देखते हैं डेटा के ज़रिए। तो स्टूडेंट्स, हमारे पास जो हमारे पास अवेलेबल है डेटा, अगर हम बनाते हैं तो स्पीड ऑफ साउंड एट 50 डिग्री सेंटीग्रेड पर जो हमारी है वो हम लोग VT से रख रहे हैं। उसके ये हमें फाइंड करनी है, और उसके अलावा जो है हमारे पास टेम्परेचर है। टेम्परेचर हमें जो दिया गया है वो टेम्परेचर हमें 50 सेंटीग्रेड दिया गया है। क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले एक बात ये ध्यान रखा करें कि क्या वो SI यूनिट्स में फ़िट होता है कि नहीं होता है। वैसे टेम्परेचर का जो SI यूनिट्स है वो अपने आप में केल्विन होता है, और हमें पता होना चाहिए कि जो 0 सेंटीग्रेड होता है उस दौरानिए में केल्विन 273 होता है। तो अगर हमारे पास सेल्सियस के अंदर क्वेश्चन है तो सेल्सियस के अंदर हम लोग प्लस कर देंगे 273 को। तो जो भी हमारे पास उस टाइम का गिवन टेम्परेचर होगा, अगर वो सेल्सियस में है तो उसमें 273 को प्लस करते हैं तो हमारे पास 323 केल्विन हो जाएगा इसका टेम्परेचर। और ऐसा करना ज़रूरी है क्योंकि केल्विन ही इसका ऐसा यूनिट है, हमें उसी में ही कन्वर्ट करके फिज़िक्स के अकॉर्डिंगली इसे सॉल्व करना होता है। स्पीड ऑफ साउंड एट ज़ीरो जो हमें गिवन था 0 सेल्सियस, उस दौरानिए में जिसको हम V0 से प्रेजेंट करते हैं, और वो है 331 मीटर पर सेकेंड। सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। सोल्यूशन में हमारे पास स्पीड ऑफ साउंड एट 50 सेंटीग्रेड और सेल्सियस। अच्छा, ये यहाँ पर हम लोग जो फार्मूला इस्तेमाल कर रहे हैं वो है हमारे पास स्पीड ऑफ साउंड एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर। तो फार्मूला क्या है? फार्मूला हमारे पास है, हमारे पास स्पीड ऑफ साउंड एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर इज इक्वल टू V0। ये यहाँ पर V0 होना चाहिए। V0 को रूट में लेंगे टेम्परेचर डिवाइडेड बाय 273। तो हमारे पास V0 गिवन था, और हमारे पास V0, हम V0 की जगह पे V0 देते हैं। टेम्परेचर हम लोगों ने अभी फाइंड किया केल्विन, दोनों को आपस में डिवाइड करवा देते हैं अंदर वाली वैल्यूज़ को, तो हमारे पास आंसर आता है 1.183। इसे डिवाइड करवाने के बाद इसका रूट लेंगे तो रूट हमारे पास आ रहा है 1.087, और मल्टीप्लाई करवा देते हैं 331 से, तो हमारे पास आंसर आ जाता है 359.79। आप इस तरह से भी आंसर लिख सकते हैं, राउंड ऑफ कीजिएगा तो अगर हमें पता है कि पॉइंट के बाद 7 है, 5 से अबव वैल्यूज़ होती हैं, 5 होता है तो यहाँ का नंबर चेंज हो जाता है, एक बढ़ जाता है। तो हम पॉइंट के बाद की अगर वैल्यू को राउंड ऑफ करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 360। तो दोनों आंसर ठीक हैं, आप इसे भी लिख सकते हैं, इसे भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जी। स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 2 है कि अ पर्सन हैज़ एन ऑडिएबल रेंज फ्रॉम 20 हर्ट्स टू 20K हर्ट्स, 20,000 हर्ट्स। के का मतलब यहाँ पर 1000 है। एक ऑडिएबल रेंज, वैसे हमें ये बात मालूम होनी चाहिए कि जो इंसान है आम तौर पे ये तकरीबन 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक की फ्रिक्वेंसी की हद में आवाज़ों का पता लगा सकता है, मीन सुन सकता है। वैसे वक्त के साथ साथ ये थोड़ी सी चेंज होती रहती है। अब एक जो अडल्ट यानी कि इंसान होता है वो वैसे इसकी जो हद होती है, औसत हद होती है, वो तकरीबन 15 से 70 किलो हर्ट्ज तक होती है, फिर वक्त के साथ थोड़ा कम होती रहती है।
तो क्वेश्चन का अगला हिस्सा है कि हमारे पास कि व्हाट इज़ द डिस्ट्रीब्यूशन wavelength of a sound waves in the air corresponding to these two frequencies। हमें इन दो फ्रिक्वेंसीज़ की जो है वो वेवलेंथ फाइंड करनी है और वो एयर में वेवलेंथ फाइंड करनी है। टेक द स्पीड ऑफ द साउंड इन द एयर, जो है वो 340 मीटर पर सेकंड है। ये बेसिकली जो है एयर की जो है वो रूम टेम्परेचर एक स्पीड इन्होंने दी हुई है। तो चलें क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। जैसा कि अभी क्वेश्चन में भी डिस्कस हुआ है कि हमारे पास लोएस्ट फ्रिक्वेंसी जो इंसान की होती है वो एक ह्यूमन की ऑडिबल वो हमारे पास 200 हर्ट्ज़ हैं। उसके अलावा हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी 20 हर्ट्ज़ हैं। इसी तरह से हमारे पास हाईएस्ट जो फ्रिक्वेंसी ऑडिबल है वो हमारी जो है वो 20,000 हर्ट्ज़ है। तो इसे बाकायदा तौर पे हर्ट्ज़ में ही कन्वर्ट करना होगा, हमें ऐसा यूनिट का ख्याल रखना होता है। तो मैं मल्टीप्लाई करवा देता हूँ इसे, किलो का मतलब जो है के का मतलब यहाँ पर 1000 है, मल्टीप्लाई करवा देता हूँ तो हमारे पास आ जाता है 20,000 हर्ट्ज़। तो हमें वेवलेंथ फाइंड करनी है इसकी भी और इसकी भी। एक जो है वो इस एयर दी हुई है जिसकी स्पीड जो है वो 340 मीटर पर सेकंड है। वेवलेंथ 1, वेवलेंथ 2। जैसा कि हम जानते हैं, सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे पास जो है वो स्पीड बराबर होती है, वेलोसिटी बराबर होती है फ्रिक्वेंसी मल्टीप्लाई बाय लैम्डा मीन वेवलेंथ। चूँकि हमें वेवलेंथ चाहिए है तो मैं पोजीशन चेंज कर लेता हूँ। ये यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहे हैं, फ्रिक्वेंसी जगह चेंज करेगी तो डिवीजन के अंदर डिवाइड हो जाएगी। तो हमारे पास वेलोसिटी डिवाइड हो जाएगा किससे? फ्रिक्वेंसी से। तो इसी फार्मूले को इस्तेमाल करते हैं। फ्रिक्वेंसी 1 के अंदर जो लोएस्ट फ्रिक्वेंसी फाइंड कर रहे थे जो कि 20 हर्ट्ज़ पे थी, वैल्यू पुट करते हैं हम। हमारे पास वेलोसिटी है, वेलोसिटी हम लोगों ने ऊपर दे दी, 340 था। 20 हम लोगों ने हमारे पास हमारी फ्रिक्वेंसी आ रही थी जो लोएस्ट फ्रिक्वेंसी थी, उससे हम लोगों ने यानी कि डिनोमिनेटर की पोजीशन पे रखा, दोनों को आपस में डिवाइड करवाया तो मेरे पास आंसर आ रहा है। इसका जो वेवलेंथ बन रही है वो 70 मीटर है। इसी तरह से अगर हम क्वेश्चन के दूसरे हिस्से की तरफ चलते हैं जिसमें उसने हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी इंसान की ऑडिबल का वेवलेंथ फाइंड करने के लिए कहा हुआ था, अगर हम उसमें वैल्यू पुट करते हैं तो हमारे पास बिल्कुल वैसा ही है। क्वेश्चन में कोई चीज़ ख़ास नहीं है, बस सिर्फ इतना है कि इधर वैल्यू थोड़ी हाई है। तो 340 से हम लोग यानी कि 340 से हम इसको डिवाइड करवाते हैं, 20,000 नीचे रखते हैं, दोनों को आपस में डिवाइड करवाते हैं तो मेरे पास आंसर आता है 17 मीटर। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जी। स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 3 है। क्वेश्चन नंबर 3 के अंदर वैसे ही क्वेश्चन नंबर 3 पेपर के लिए, एग्ज़ाम के लिए, फाइनल एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 3 में हमसे कहा जा रहा है कि अ शिप यूजेज अल्ट्रासोनिक पल्सेस। एक शिप है वो अल्ट्रासोनिक पल्सेस का इस्तेमाल करिए टू मेजर दी डेप्थ ऑफ दी सबमरीन। वैसे अल्ट्रासोनिक पल्सेस आमतौर पे समंदर में किसी चीज़ की गहराई को ढूंढने के लिए या फिर किसी भी चीज़ को ढूंढने में काम आती है। और डेप्थ ऑफ द सबमरीन्स, bent of ship. A sound pulsing is transmitted into the sea. An echo from the seabed is received after a 40 millisecond. The speed of the sound in seawater is 1480 millisecond. Calculate the deepness of the submarine. चलें क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में हमें जो मीन टाइम गिवन था और वो था हमारे पास 40 मिलीसेकंड, और हम इसे सेकंड में कन्वर्ट करते हैं क्योंकि उसे 1000 से डिवाइड करवा देते हैं तो हमारे पास 0.04 सेकंड्स हो जाएंगे। स्पीड ऑफ साउंड हमें दिया गया था वो था 1480 मिलीसेकंड, जबकि हमें डेप्थ फाइंड करनी थी सबमरीन की। देखें, होता यह है कि आम तौर पे जो शिप्स होती हैं, अगर वो जो स्पेशली जो जिनका काम जो है मीन हमारे पास अल्ट्रासोनिक पल्सेस को मेजर करना होता है, तो उनमें ये फंक्शन होता है कि उनसे निकलने वाले जो पल्सेस होते हैं वो जो पर्टिकुलर चीज़ जिसे वो डिटेक्ट कर रहे हैं उससे टकरा कर वापस आते हैं। तो ये दो साइडें अपने आप में इसे कवर करनी होती हैं। एक जानना, जाने के बाद उस चीज़ के साथ टकराना। जैसे यहाँ पर तो हमारा टारगेट बेसिकली सबमरीन है,
और उसके बाद टकरा कर वापस आना। तो अगर हम इस तरह से देखें तो डेप्थनेस बराबर होती है डिस्टेंस डिवाइड बाय 2। क्वेश्चन में कहीं डिस्टेंस नहीं दिया हुआ तो सबसे पहले हमें डिस्टेंस फाइंड करना होगा। क्वेश्चन शुरू करते हैं। डेप्थ ऑफ दी सबमरीन्स, आमतौर पे जो मीन उसका फार्मूला है वो डी इज इक्वल टू डिस्टेंस डिवाइडेड बाय 2 है। 2 इसलिए लिया गया कि ये दो एरिया को कवर कर रहा है, पहले एक को एक डिस्टेंस कवर करता है फिर डिवाइड कर देते हैं 2 से, तो वो हमें इसकी डेप्थनेस को बताएंगे। हमें यहाँ पे टाइम भी गिवन था। अच्छा, यहाँ पर जो हमारे पास वैसे हमें पता है कि जो डिस्टेंस होता है, डिस्टेंस बराबर होता है एस इज इक्वल टू वेलोसिटी मीन स्पीड मल्टीप्लाई बाय टाइम के। तो स्पीड हमें गिवन थी कि कितनी स्पीड ऑफ साउंड था, उसे मल्टीप्लाई करवा दी हमने टाइम से, जो कि हम लोगों ने सेकंड में कन्वर्ट किया था, मिली सेकंड में था 0.04। मल्टीप्लाई करवाएंगे तो मेरे पास आंसर आ जाएगा 59.2 मीटर। तो अब अगर हम वैल्यू पुट करते हैं एस की, इसमें जो हमारे पास फार्मूला था, तो हमारे पास एस की जगह पर एस की वैल्यू आ जाती है जो अभी हम लोगों ने डिस्टेंस की फाइंड की थी, उसको डिवाइड करवाते हैं 2 से, तो हमारे पास डीपनेस ऑफ द सबमरीन फाइंड हो जाती है जो 29.6 मीटर थी। अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जी। तो स्टूडेंट्स, हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर 4 है, क्वेश्चन नंबर 4 बेसिकली जो है वो भी फाइनल एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 4 2 और 3 का मैचअप है। 2 और 3 में जो पूछा गया है तकरीबन वही चीज़ें यहाँ पर रिपीट हुई हैं, और यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट क्लियर होता है जो कि आम तौर पे डिस्टेंस ट्रैवल और डेप्थनेस, यानी कि लास्ट टाइम जो हम लोगों ने क्वेश्चन किया था शेप और सबमरीन वाला, उसमें भी हम लोगों ने डीपनेस को फाइंड करने के लिए इसी मेथड को यूज़ किया था। और जिस तरह से क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर हम लोगों ने वेवलेंथ फाइंड की थी, यहाँ पर अब वेवलेंथ गिवन है तो हमें फ्रिक्वेंसी फाइंड करनी है। तो चलें क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। उसने कहा कि एट अ नाइट बैट्स अमिट पल्सेस ऑफ द साउंड टू डिटेक्ट देयर प्रे। रात के टाइम पर जो हमारी आमतौर पर चमगादड़ होती है, ये अपने शिकार को ढूंढने के लिए साउंड पल्सेस का इस्तेमाल करती है, क्योंकि ये देख उस तरह से नहीं पाती है। तो दी स्पीड ऑफ द साउंड इन द एयर, जो साउंड की स्पीड है वो 340 मीटर पर सेकंड है। पहला जो क्वेश्चन हमसे फाइंड किया जा रहा है, ऊपर तो मालूमात दी, मगर नीचे वो क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है अ बैट एमिट द पल्सेस ऑफ द साउंड ऑफ वेवलेंथ 0.008 मीटर। तो उसने बैट की जो पल्सेस हैं वो वेवलेंथ हमें दी है। अब उसमें हमें कैलकुलेट करना है फ्रिक्वेंसी, कैलकुलेट द फ्रिक्वेंसी ऑफ द साउंड। ये देखा क्वेश्चन नंबर 2 जैसा ही है, जिसमें हम लोगों को इस बार वेवलेंथ दी हुई है और हमें फ्रिक्वेंसी फाइंड करनी है। इसी तरह से हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर 2 है, इसी के अंदर जो पार्ट 2 हमसे पूछा जा रहा है, बी पार्ट, द पल्सेस ऑफ द साउंड हिट्स इट्स प्रे एंड इट is reflected in the bat. The bat received the pulses 0.10 यानी कि 0.10 seconds after it's emitted। तो उसमें हमसे जो बात की जा रही है, उसने बताया कि जी जो पल्सेस हैं, साउंड जो हिट करती हैं उसके शिकार को और रिफ्लेक्ट होती है उसके पास, वो 0.10 सेकंड के अंदर है आफ्टर एमिट, वापस, यानी कि जब से उसने एक साउंड को वेव किया है। कैलकुलेट करना है डिस्टेंस ट्रैवल बाय टू द पल्सेस ऑफ द साउंड ड्यूरिंग दिस टाइम। लास्ट है कि हमारे पास कैलकुलेट द डिस्टेंस ऑफ द प्रे फ्रॉम द बैट। बिल्कुल ये हमारा लास्ट क्वेश्चन, जैसे क्वेश्चन नंबर 3 था कि हमें सबमरीन का डिस्टेंस फाइंड करना था, राइट कर दिया था। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। गिवन डेटा है हमारे पास, स्पीड ऑफ साउंड हमें गिवन थी, वेवलेंथ हमें गिवन थी, फ्रिक्वेंसी हमें फाइंड करनी है, उसके अलावा डिस्टेंस ट्रैवल बाय पल्सेस हमें वो फाइंड करनी है। उसके अलावा जो डिस्टेंस हमें फाइंड करना है बैट के और उसके शिकार के बीच का जो फासला है। डायग्राम कुछ ऐसा है कि ये बुक में भी मौजूद है कि एक जो है वो बैट है, वो अपनी तरफ से एक पल्सेस देती है अपने शिकार को डिटेक्ट करने के लिए। ये पल्सेस उससे टकरा कर वापस आ जाती हैं। आप ज़रा नोटिस कीजिएगा कि एक पल्स उसकी तरफ जा रही है और फिर वापस टकरा कर वापस आ रही है। अगर डिस्टेंस की बात होगी तो डिस्टेंस ये, और उसके बाद वापस आना भी है।
और अगर बात की जाएगी कि वो इससे कितना दूर है, तो जो भी डिस्टेंस होगा वो उसका आधा होगा। मीन ये तो दोनों साइड की डिस्टेंस है ना, मीन वो ये भी मेजर कर रहा है और यहाँ से वापस आना भी मेजर कर रहा है। तो अगर ये हमारे आम तौर पे अगर बन रहा है 50 पूरा का पूरा डिस्टेंस, तो यकीनन उसका जो टारगेटेड जो उसका शिकार है वो तकरीबन 25 की दूरी पर होगा। तो क्वेश्चन हमारे पास जो सबसे पहला था वो हमें फ्रिक्वेंसी फाइंड करनी थी। फ्रिक्वेंसी का सिंपल फार्मूला हमें याद है, होना भी चाहिए। फ्रिक्वेंसी बराबर होती है, वेलोसिटी का एक हमें फार्मूला याद है। वेलोसिटी को हम लोग चेंज करेंगे अपने क्वेश्चन के हिसाब से। यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रही है वेवलेंथ, जगह चेंज करेंगे तो डिवाइड हो जाएगा, फ्रिक्वेंसी हमारे पास साइड पर आ जाएगी। तो वेलोसिटी की वैल्यू गिवन थी और हमें लैम्डा भी गिवन था, मीन हमें वेवलेंथ भी गिवन थी। दोनों को आपस में डिवाइड करवा देते हैं तो हमारे पास जो हमारी फ्रिक्वेंसी आती है वो आती है 42,500 हर्ट्ज़। सेकंड हमारा जो क्वेश्चन था जिसमें हमें डिस्टेंस ट्रैवल बाय दी पल्सेस, उसने कितना रास्ता तय किया यहाँ से लेकर वापसी तक का। तो डिस्टेंस ट्रैवल बाय दी पल्सेस, तो हमारे पास डिस्टेंस का जो फार्मूला है वो फार्मूला होता है डिस्टेंस इज इक्वल टू वेलोसिटी मल्टीप्लाई बाय टाइम, वेलोसिटी स्पीड मल्टीप्लाई बाय टाइम। तो वेलोसिटी की वैल्यू पुट करेंगे और टाइम की वैल्यू पुट करेंगे, दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करवा देंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 34 मीटर। तो इसने जो यहाँ से लेकर यहाँ तक का वापसी का जो फासला तय किया था वो हमारे पास कितना था, 34 मीटर। फिर हमारे पास हमारा इसका जो पार्ट 3 था, वो पार्ट 3 हमारे पास ये था कि उसने डिस्टेंस बिटवीन बैट और प्रे, मीन जो हमारे पास हमारी चमगादड़ है उससे लेकर फासला जो है वो शिकार तक का, जो उसका टारगेटेड शिकार था उसके बीच का फासला कितना है। यकीनन वो इसका हाफ होगा। फिर भी हम क्वेश्चन को देख लेते हैं, जिस तरह से सबमरीन वाला लास्ट टाइम क्वेश्चन किया था हम लोगों ने। डिस्टेंस बिटवीन बैट एंड प्रे, तो फार्मूला था हमारे पास d इज इक्वल टू डेप्थ, ये तो डेप्थ से रिलेटेड है मगर ये भी डिस्टेंस ही है। उसको हम डिस्टेंस से डिवाइड करवा देते हैं 2 से, क्योंकि उसने 2 कवर किए थे एरियाज। तो हमारे पास आंसर आ जाता है कि जो 34 ऊपर रखते हैं, नीचे 2 से डिवाइड करवा देते हैं, तो मेरे पास आंसर आ जाता है 17 मीटर। तो स्टूडेंट्स, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें आज हमने क्लास 10 के यूनिट 11 के चैप्टर साउंड के तमाम न्यूमेरिकल सॉल्व किए। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आए होंगे। अगर कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।